हेलो फ्रेंड्स, अभय टेक में आपका स्वागत है। और आज मैं आपके लिए नोवा का हेयर ड्रायर अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। तो हाँ, फ्रेंड्स, इसे अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स जल्दी अनबॉक्स होने वाला है। और तब तक मैं आपको बता दूं, ये हेयर ड्रायर फोल्डेबल है, नोवा का है। और इसका मॉडल नंबर है NHP8100 और 1200 वॉट का है। 60 डिग्री सेल्सियस स्टैंडर्ड कांस्टेंट टेम्परेचर है। हॉट एंड कोल्ड दो बटन है इसमें, हॉट का और कोल्ड का। तो फ्रेंड्स, ये मुझे पड़ा है 450 का। और डिब्बे पे इसका प्राइस है 845। और नोवा की तरफ से मुझे 1 साल की वारंटी भी मिली है, जो काफ़ी अच्छा है। और मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, मुझे अच्छा लगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये लेना हो तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से ले लेना। हाँ तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मेरी और भी एक्साइटिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।